हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे एस्टाकाइंड डीएक्स के बारे में। एस्टाकाइंड डीएक्स जो है ये मैनकाइंड कंपनी है जो मैन्युफैक्चर करती है। ये एक पेटेंट सिरप है। इसका जो कॉम्बिनेशन है डिएक्सोमेथॉर्फेन, क्लोरफेनिरामाइन और फिनाइलफेरिन है। ये अपने ड्राई कफ के लिए सबसे बेस्ट सिरप है। डेक्स्ट्रोमेथॉर्फेन है जो साल्ट है अपने 15 mg। डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन कफ को निकालने में मदद करता है, यानी कि हम बोले तो ये एक तरह से कफ सप्रेसेंट है। अगर किसी को सूखी खांसी आ रही है उसके लिए बेस्ट है। फिनाइलफेरिन जो है अपने जो नेजल डिकंजेशन है, मतलब नाक बंद है, उसके लिए काम में आता है। और क्लोरफेनिरामाइन जिसको हम सीपीएम बोलते हैं, इसकी जो प्रॉपर्टी एंटी हिस्टामिनिक प्रॉपर्टी है, जो एलर्जी होती है जैसे अपने थ्रोट में, उसके रिगार्डिंग यूज़ किया जाता है। और इसका यूज़ अपना रेनी नोज में करते हैं, थ्रोट इरिटेशन में करते हैं, वाटरी आइज़ होती है जैसे कि आँखों में पानी आना, उस सब से रिगार्डिंग यूज किया जाता है। और ये जो सिरप आती है ये शुगर फ्री सिरप है जिसकी मैन्युफैक्चरिंग है 10-25 और एक्सपायरी है 9/2027। 103 रुपये की सिरप है। ओके, थैंक यू।